वडोदरा में कुछ वायरल हो रहा और वो हम ट्राई ना करें, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आ गई थी मांडवी की स्ट्रीट पर। कोरियन नूडल्स तो आपने बहुत खाई होगी, पर कभी कोरियन जिगली कैट ट्राई की है? नहीं ना। तो वडोदरा की स्ट्रीट पर पहली बार कोरियन डेजर्ट लेकर आ गए हैं क्रेजी वॉफल्स। तो यहाँ मैंने ट्राई किया था ब्राउनी चॉकलेट बोल, कुनाफा चॉकलेट वॉफल, सिगारो चॉकलेट डीप, ओवरलोडेड वॉफल कॉर्न। और ये इतना चॉकलेटी, इतना डिलीशियस था कि पूरे वडोदरा में ऐसा डेजर्ट तो आपने और कहीं नहीं ट्राई किया होगा। यहाँ पर आपको सिर्फ 50 रुपीज के स्टार्टिंग से वॉफल की वेराइटीज मिल जाएगी और वॉफल्स के साथ यहाँ पर आपको ब्राउनी, चॉकलेट स्ट्रॉबेरी एंड डोरा केक्स भी मिल जाएंगे। तो अगर आपको भी ट्राई करना है क्रेजी वॉफल्स के चॉकलेटी डेजर्ट्स, तो आ जाना रात को 9 बजे मांडवी स्ट्रीट ऑपोजिट दामोदर दास ज्वेलर्स।